अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हकीम शाहनवाज और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल यूनानी ज्ञान। दोस्तों आज हम बात करेंगे खमीरा खशखाश के बारे में, आपको जानकारी देंगे किन बीमारियों में परेशानियों में इसे इस्तेमाल किया जा सकता है और इसके अलावा इसके प्राइस के बारे में और इसके लेने के तरीके के बारे में पूरा जानकारी आपको देने वाले हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल यूनानी ज्ञान सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी जाके सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को लाजमी प्रेस कीजिए ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इसके अलावा दोस्तों हमारा जो दूसरा चैनल है हकीम शाहनवाज अली, आप उस पर भी जाकर विजिट कर सकते हैं। उस पर आपको आयुर्वेद और यूनानी के जो नुस्खे होते हैं उनसे रिलेटेड आपको वीडियो मिल जाएंगी, बहुत ही आपके काम की वो हो सकती हैं, तो उसे भी आप जाके सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं, बात करते हैं खमीरा खशखाश के बारे में। यह एक क्लासिकल मेडिसिन है, यूनानी फार्मेसी की सभी कंपनियां इसको बनाती है। आपको न्यूशमा का भी मिलेगा, ये हमदर्द का भी मिलेगा, रैक्स का, इसके अलावा देलवी का, करीब करीब सभी कंपनी का आपको ये मिल जाएगा। खमीरा खशखाश इसके अंदर जो मेन जूज है, मेन इसका जो कंटेंट है वो खसखस है, इसलिए इसका नाम खमीरा खशखाश रखा हुआ है। पोस्ट खसखस इसके अंदर इस्तेमाल किया गया सतलेमन, नतरुल बंजारी, शक्कर किमाम और एक दो जड़ी बूटियों के मिश्रण से इसे बनाया गया है। दोस्तों इसकी एक खमीरा एक होता है, मैंने पहले भी कई खमीरों पर वीडियो बनाई है, तो ये माजून से थोड़ा अलग होता है। इसके अंदर जब खमीर उठ जाता है तब दूसरी जड़ी बूटियाँ मिलाई जाती हैं, तो इस तरह इसको बनाने की एक विधि होती है। तो एक बहुत ही शानदार होता है। खमीरे से एक फ़ायदा होता है कि जो पुराने जो रोगी होते हैं, जो यानी ये समझ लीजिएगा जो बुजुर्ग व्यक्ति हैं, उनको दिल और दिमाग को उनके बहुत ज़्यादा ताकत देता है, उनकी कमजोरी को भी दूर करता है। खमीरे की खासियत होती है। फ़ायदे की अगर मैं बात करता हूँ तो नज़ला, जुकाम, खांसी, नाक से पानी बहना, इस तरह की परेशानियों में इसे इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर गर्मी की वजह से नज़ला है तो उसमें बहुत ही बढ़िया काम करता है, यानी जो गर्म नज़ला जिसको बोलते हैं, गर्म नज़ला और खांसी जो गर्मियों के दिनों में भी होता है तो उसमें लाजवाब काम करता है। तो नज़ला, जुकाम, खांसी में काम करता है। इसके अलावा फेफड़ों की जो परेशानी है, फेफड़ों में दर्द का होना, बलगम का जमा होना, या इसके अलावा फेफड़ों में जख्म का होना। अब जब ये फेफड़ों में जख्म को भी भरता है, इसका ये भी काम है। जब ये फेफड़ों में जख्म को भरता है तो जाहिर सी बात है टीबी में भी काम करता है, तो टीबी के मरीजों को भी इसे इस्तेमाल कराया जाता है और उसमें भी अच्छे रिजल्ट इसके देखने को मिलते हैं। तो इसके अलावा जैसे मैंने बताया था अभी, खमीरा काम करता है बुजुर्ग व्यक्तियों में बीमारी के बाद जो कमजोरी आती है उसमें बेहतरीन काम करता है। दिल की धड़कन को नियंत्रित करता है, उसको ठीक करता है, उसको सही करता है, ये इसका एक काम है। एक चीज़ और इसके बारे में बताना चाहूँगा, ये बच्चों में इस्तेमाल नहीं कराया जाता, बच्चों में देने वाली ये दवाई नहीं है, क्योंकि बहुत सारी दवाइयाँ जो हैं वो बच्चों में भी इस्तेमाल कराई जाती है। मैं आपको बताता रहता हूँ हर दवाई के बारे में। तो इस दवाई को बच्चों को नहीं दिया जाता है। जो अगर बच्चों में नज़ला खांसी है तो दूसरी दवाइयाँ दी जाती है, लेकिन इसको इस्तेमाल नहीं कराया जाता है। 125 ग्राम के पैक की कीमत 192 रुपये आपको मार्केट में मिलता है और कुछ कंपनियों का रेट जो ऊपर नीचे हो सकता है। तो इसके आसपास यानी 200 रुपये और 190 रुपये के आसपास में आपको जो है 125 ग्राम मार्केट में मिल जाता है। अगर मिकदार खुराक की बात करता हूँ तो वही 3 से 5 ग्राम आप जो है गर्म पानी से इसे लेंगे। खमीरे को इस तरह भी लिया जा सकता है, यानी आधा कप पानी लीजिएगा और उसके अंदर खमीरे की जो है उसकी जो जितना आप 3 ग्राम ले रहे हैं 5 ग्राम वो डालिएगा, उसको घुमाइएगा, उसके अंदर मिक्स कीजिए, उसको ऐसे पिया भी जा सकता है, तो उससे भी अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। वैसे मीठा होता है, खाने में कोई परेशानी नहीं होती है। तो दोस्तों जाना आपने खमीरा खशखाश के बारे में। वीडियो हमारा पसंद आया तो हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। नई वीडियो देखने हमारे चैनल यूनानी ज्ञान को सब्सक्राइब कीजिए। कोई सुझाव हमसे लेना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, व्हाट्सअप नंबर दिया हमें व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। किसी दवाई या किसी बीमारी के बारे में जानना चाहते हैं जिस टॉपिक पर हमारे चैनल पर वीडियो नहीं है, कमेंट कीजिए, हम जल्द उस पर वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।